दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे 6 जनरेशन प्लेन्स के बारे में कि कौन सा देश अनाउंस किया है 6 जनरेशन फाइटर जेट्स बनाने के लिए। तो इसको स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। जो पहला आप देख रहे हैं, इसमें पहला FA-XX प्रोग्राम, ये यूएसए ने अनाउंस किया है अपनी नेवी को मॉडर्न करने के लिए, और अब उसके जो 5th जनरेशन वार प्लेन है उसको रिप्लेस करने के लिए 6 जनरेशन प्लेन से। तो ये है यूएसए का प्रोग्राम नेवी के लिए 6 जनरेशन फाइटर जेट्स बनाने के लिए। इस लिस्ट में दूसरा नाम भी यूनाइटेड स्टेट्स का ही है, और उनका ये FX प्रोग्राम है। ये अपने एयरफोर्स के लिए ये जो 6 जनरेशन प्लेन बनाएंगे, वो अपने इस प्रोग्राम के तहत वो अपने जो उनकी एयरफोर्स है उसको मॉडर्न करेंगे और अपने 5th जनरेशन प्लेन्स को रिप्लेस करेंगे 6 जनरेशन फाइटर जेट से। और इस लिस्ट में तीसरे पे आता है यूके, जिसमें यूके ने भी अनाउंस किया है, और उसका नाम उन्होंने दिया है BAE सिस्टम्स, जो 6 जनरेशन प्लेन्स बनाएंगे। इन्होंने अनाउंस किया था इसे जुलाई 2018 में, और उस समय ये भी खबर आई थी कि ये इंडिया के साथ मिलकर बनाना चाहते हैं 6 जनरेशन वारप्लेन, बट उसके बाद कुछ पता नहीं चला कि इंडिया एग्री हुआ कि नहीं एग्री हुआ। इंडिया खुद अपना फाइटर जेट्स तेजस बना रहा है, और वो आई थिंक कुछ सालों में खुद ही 6 जनरेशन प्लेन बनाएगा। और इस लिस्ट में हम देखते हैं फिर चौथे नंबर पे रसिया है। वो अपने मिग 41 बना रहा है, जो उसके दूसरे फाइटर जेट्स हैं 5th जनरेशन के, उनको रिप्लेस करने के लिए। फिर इसके बाद इस लिस्ट में 5वें नंबर पे आता है FCAS। ये फ्रांस और जर्मनी मिल के बना रहे हैं इस प्लेन को, और ये अनाउंस किए हैं 2040 तक आएगा ये प्लेन, मतलब अब से 20 साल बाद। इसके बाद छठे नंबर पे आता है चाइना। इसने भी अनाउंस किया है, इसने नाम दिया है फायर ड्रैगन, और इसने भी अनाउंस किया है कि ये अराउंड 2031 या 2040 तक ये भी ये बना लेगा इस प्लेन को। ओके, थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माय वीडियो।